हेलो फ्रेंड्स, ये एक पॉसिफ्लेक्स का पॉज है टच स्क्रीन का। इसका नंबर ये 6700 सीरीज का है, 6700 सीरीज का। तो इसमें रैम अपग्रेड करने के लिए हम ये देखिएगा, ये आपको हम इसको स्क्रीन के साइड से लिटा के और फिर इसको प्रेस करते हैं और हल्का सा पीछे पुश करेंगे। ये ये देखिएगा, ये और ये इसके नीचे हमारी रैम होती है। इसमें एक स्क्रू लगा हुआ है, मैं इसका स्क्रू खोल देता हूँ। ठीक है, मैंने इसको स्क्रू को खोल के ये देखिएगा, यहाँ से हम रैम निकाल के अपनी रैम अपग्रेड कर सकते हैं, या रैम अगर हमारी रैम में कोई प्रॉब्लम है तो उसको हम देख सकते हैं। अब हम इसको स्क्रू टाइट करके फिर से हम इसको अ, जो इसका स्टैंड है इसको फिक्स कर रहे हैं। ये देखिएगा, इसको बस ऑटोमेटिक ये पीछे से पुश करेंगे हल्का सा और ये ऑटोमेटिक फिक्स हो जाएगा यहाँ पर। तो अगर आपको 30-15 आपके पास कोई पोज है और उसमें तो साइड में रैम दी हुई होती है, लेकिन इसमें जो है स्टैंड के पीछे रैम दी हुई होती है, तो आप इसको इस तरह से चेंज कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।